कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेन, स्पेसिमेन कलेक्शन इज द प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग टिश्यू और फ्लूइड्स फॉर लेबोरेटरी एनालिसिस और नियर पेशेंट टेस्टिंग। इट इज ऑफन ए फर्स्ट स्टेप इन डिटरमाइनिंग डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट। इंपॉर्टेंस क्या है? लेबोरेटरी टेस्ट कंट्रीब्यूट वाइटल इंफॉर्मेशन अबाउट ए पेशेंट्स हेल्थ। करेक्ट डायग्नोस्टिक एंड थेरेप्यूटिक डिसीजंस लाई इन पार्ट ऑन द एक्यूरेसी ऑफ टेस्ट रिजल्ट्स। एडिक्वेट पेशेंट प्रिपरेशन, स्पेसिमेन कलेक्शन एंड स्पेसिमेन हैंडलिंग आर एसेंशियल प्री रिक्विजिट्स फॉर एक्यूरेट टेस्ट रिजल्ट्स। द एक्यूरेसी ऑफ टेस्ट रिजल्ट्स इज डिपेंडेंट ऑन द इंटीग्रिटी ऑफ स्पेसिमेन्स। सेफ्टी एंड डिस्पोजल कंसिडरेशंस इन स्पेसिमेन कलेक्शन, क्या जरूरत है सेफ्टी और डिस्पोजल कंसिडरेशन की? In all settings in which specimens are collected and prepared for testing, laboratory and healthcare personnel should follow current recommended sterile techniques, including precautions regarding the use of needles and other sterile equipments. Treat all biological material as material that is potentially hazardous as well as contaminated specimen collection supplies. For all those who are involved in specimen collection and preparation, the responsibility to adhere to current recommendations designed to maintain the safety of both patients and healthcare workers does not end when the patient is dismissed. हमें दोनों की केयर करनी है, मरीज की और अपनी भी। To protect the safety of others, following precautions must be followed when collecting specimens. During specimen collection, wear appropriate personal protective equipment. Use leak-proof containers and plastic ziplock transport bags that have a separate outside compartment for the test requisition form. Make sure screw cap lids are fastened evenly and securely. Ensure that no label material is caught in the threads of the lid. Do not transport leaking containers or huge containers that do not close securely. These compromise test results and are a hazard to couriers and laboratory personnel. To protect the safety of others, take care not to contaminate the outside of the specimen container or the laboratory requisition form. Four steps in good quality specimen collection: preparation of the patient, collection of the specimen, processing the specimen, and storing or transporting the specimen. Preparation. Prior to each collection, review the appropriate test description, including the specimen type indicated, the volume, the procedure, the collection materials, patient preparation, and storage and handling instructions. Preparing the patient. Patient को prepare करने के लिए क्या करना? Provide the patient in advance with appropriate collection instructions and information on fasting, diet and medication restrictions when indicated for the specific test. मरीज को पहले से बताना है कि आपका सैंपल इतने बजे लिया जाएगा, इतनी फास्टिंग रखनी है। जैसे जैसे हमें सैंपल कलेक्ट करने, जिस भी तरीके के, अगर हमें थायराइड के लिए सैंपल लेना है तो भी हम उसको ओवरनाइट फास्ट बोलेंगे, अगर ग्लूकोज के लिए बोलना है तो भी ओवरनाइट फास्ट बोलेंगे, लिपिड प्रोफाइल करनी है तो भी ओवरनाइट फास्ट बोलेंगे। फिर प्रिपेयरिंग द स्पेसिमेन, वेरीफाई द पेशेंट्स आइडेंटिफिकेशन। प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्पेसिमेंस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। ऑल प्राइमरी स्पेसिमेन कंटेनर्स मस्ट बी लेबल्ड विद एटलीस्ट टू आइडेंटिफायर्स एट द टाइम ऑफ कलेक्शन। कम से कम दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स उस कंटेनर पे होने चाहिए। सबमिटेड स्लाइड्स में भी लेबल्ड विद अ सिंगल आइडेंटिफायर, बट टू आइडेंटिफायर्स आर प्रिफर्ड। एग्जाम्पल्स ऑफ एक्सेप्टेबल आइडेंटिफायर्स इंक्लूड पेशेंट्स नेम, patient first and last name exactly as they appear on the test request form, date of birth, hospital number, test request form number, SSN number or unique random number. A location such as hospital room number is not an appropriate patient identifier. Hospital room number नहीं लिखना है हमें। If chain of custody documents is necessary for the procedure, follow the appropriate protocol. All specimens should be labeled in the presence of the patient. मरीज की प्रेजेंस में ही हमें लेबलिंग करनी है। Process and store the specimen as required. Appropriate storage and handling are necessary to maintain the integrity of the specimen and consequently the test results. Storage and transport.
Proper transport and prompt delivery of specimens to the laboratory are critical for obtaining useful laboratory test results. हमें ट्रांसपोर्ट और उनकी डिलीवरी बड़ा इंपॉर्टेंट है एक्यूरेट टेस्ट रिजल्ट के लिए. जनरल गाइडलाइंस हैं कौन कौन सी. इन जनरल स्पेसिमेंस फॉर बैक्टीरियल कल्चर शुड नॉट बी स्टोर्ड फॉर मोर देन 24 आवर्स बिफोर ट्रांसपोर्ट टू द लेबोरेटरी. बैक्टीरियल कल्चर वाले 24 घंटे से अधिक हम नहीं स्टोर करेंगे. स्पेसिमेन टेस्टेड फॉर सिगेला निसेरिया एंड हिमोफिलस इन्फ्लुएंजी शुड नॉट बी रेफ्रिजरेटेड क्योंकि ये कोल्ड के टेम्परेचर के सेंसिटिव होते हैं. Never refrigerate genital eye internal ear specimens or CSF. Store sputum, bronchial walls, urine and external ear specimens at 4 degrees Celsius. Store GSIP pill pilates inoculated for Neisseria gonorrhea testing at 25 degrees Celsius. If clinic personnel transport specimens must be transported according to the Department of Transportation regulations. Urine that will be held more than 24 hours before transport should be collected in urine preservative containers. 24 घंटे से अधिक का यूरिन अगर हमें स्टोर करना है तो यूरिन प्रिजर्वेटिव कंटेनर्स यूज करने होंगे. टाइप ऑफ स्पेसिमेन ब्लड यूरिन स्टूल स्पूटम स्वाब्स में थ्रोट नेजल आई ईयर ये भी स्वाब्स में है. ठीक. और बॉडी फ्लूइड्स में क्या क्या होगा. सलाइवा स्पाइनल सिनोवियल एमनियाटिक प्लूरल पेरिकार्डियल एसाइटिक और डीप स्पेसिमेन. डीप स्पेसिमेन फॉर का वुंड से या इंजरी वाले साइट से जब हम लेते हैं सैंपल तो उसको बोलते हैं डीप स्पेसिमेन. ठीक. कॉमन प्रॉब्लम्स क्या है. केयरफुल अटेंशन टू रूटीन प्रोसीजर्स कैन एलिमिनेट मोस्ट ऑफ द पोटेंशियल प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू स्पेसिमेन कलेक्शन. मटेरियल्स प्रोवाइडेड बाय द लेबोरेटरी फॉर स्पेसिमेन कलेक्शन कैन मेंटेन द क्वालिटी ऑफ द स्पेसिमेन ओनली व्हेन दे आर यूज्ड इन स्ट्रिक्ट अकॉर्डेंस विद द इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइडेड. To collect a sufficient quantity of these type of specimen indicated for the procedures to be performed, please consult the volume requirement. कितना हमें करना है ये भी हमें देख के चलना पड़ेगा. Common consideration क्या है all types of specimen के लिए. Examine specimen collection and transportation supplies to be sure they do not include expired containers. जिनमें हम ले रहे हैं specimen वो expired नहीं होने चाहिए. Label a specimen correctly and provide all pertinent information required on the test request form. Submit a quantity of the specimen sufficient to perform the test and avoid a QNS quantity not sufficient as indicated in the test requirements. Use the container tube indicated in the test requirements for appropriate specimen preservation. Follow patient instructions prior to specimen collection. Carefully tighten specimen container lids to avoid leakage and or potential contamination of specimens. Maintain the specimen at the temperature indicated in the test requirements. Temperature maintain करना है. Specimen rejection situations that could seriously compromise the validity of test results will result in specimen rejection. Some of the situations that can result in specimen rejections are unlabeled or mislabeled specimen. Specimen too old or in poor condition. Specimens submitted on grossly outdated media or transport kits. No specimen received with test requisition form. Anaerobic culture request from aerobic transport. Specimen leaked during transport. ये common जो चीजें हैं जो specimen rejection जिनकी वजह से हो जाता है उनको ध्यान रखना है. Collection of blood specimen. Phlebotomy is the process of making a puncture in a vein, usually in the arm with a cannula for the purpose of drying blood. Venipuncture is the act of puncturing the vein for various medical purposes. A healthcare professional might perform venipuncture to start an IV or they might pierce their patient's skin to draw samples of blood. Phlebotomy versus venipuncture. Many people use the terms phlebotomy and venipuncture interchangeably. However, there is a slight difference between these two concepts. Phlebotomy specifically refers to the single-use needle stick for drying blood specimens, whereas venipuncture refers to the broader concept of entering the vein for either drying blood or administering an IV for an extended period. Phlebotomy is limited to blood sample collection. Furthermore, phlebotomist must use a new needle for each sample that is drawn, and they may not be necessarily be authorized to apply this skill to administering an IV treatment. Site for phlebotomy.
The selection of vein site must be done properly. Veins provide an avenue of entry for various therapeutic agents as well as blood transfusions. Therefore, it is important to select the vein site carefully to preserve vein viability. Preferred site क्या है? Anticubital fossa में, medial cubital vein preferred vein है. अगर ये नहीं मिलती है, not preferred, तो हम cephalic vein use करते हैं. और कौन सी vein नहीं use करनी चाहिए? Cross लगा हुआ है, vesicic vein नहीं use करना चाहिए. और hand और wrist कब use करेंगे? Can be used when suitable arm vein cannot be located. जब हमें arm vein नहीं मिलेगी, तब hand और wrist पे आएंगे. Location of vein, vein of choice, medial cubital vein in the anticubital fossa. क्यों? As the vein is large and very close to skin. Veins on back of the hand or ankle, इनको कब avoid करना है? Avoid in diabetes and patient with poor circulation. In IPD, it is advisable to collect blood during insertion of IV channel. If it is absolutely necessary to collect blood from an arm running fluids, set off fluids for 3 minutes and discard first 5 ml of blood. Use a site below infusion site as retrograde blood flow through veins does not occur. Patient position, patient should be comfortable, seated or supine. Never perform on a standing patient. Arm to be extended straight from wrist to shoulder पे arm extend होनी चाहिए. ये patient के लिए position के लिए है. आपको क्या करना है? Wear protective equipment, gloves, gown, mask to prevent transmission of infection from patient. अगर लैटेक्स एलर्जी है, do inquire about लैटेक्स एलर्जी as gloves, tourniquets are commonly made of latex. Needles 19 to 22 gauge commonly used for adults, for children 22 to 23 gauge. If collecting a larger volume, say 20 to 30 ml, use 18 or wider bore needle. Wrist veins, proceed with caution when drying from this area. Use this site only as one alternative when recommended when puncture sites are unavailable. जब recommended venous puncture sites नहीं मिलती है, तब हम इसको use करेंगे. Possible nerve damage can occur when drying at wrist. Symptoms include shooting pain, severe or unusual pain, tingling or numbness, onset of tremor. अब हमें करना क्या है? जब हम wrist से लेंगे, palpate the vein several times with the index finger. Look, feel for the pulse of the vein. Arteries are more elastic than veins and have a thick, rough wall. Veins do not pulsate. Arteries do. Venous blood is dark, arterial blood is bright red. Select the most suitable vein. The median cubital and the cephalic veins are used more frequently since they are larger, fuller and remain fixed. If a suitable vein is not readily operate after the tourniquet has been applied, consider the following. क्या करना है? Massage the arm from the wrist to elbow. Wrist से elbow की तरफ arm को massage करना है to allow blood to be forced into the vein. Remove the tourniquet and instruct the patient to place arm over chair in a hanging position. If necessary, remove tourniquet and apply a warm wet cloth or towel to the site for 5 or 10 minutes. The heat will dilate the vein. ये हो गई common चीजें. Past conditions में है, जिन conditions में क्या करना है हमको? Past condition में burn, scar, closed areas should be avoided. Sample collection के लिए mastectomy में avoid करते हैं. अगर bilateral mastectomy है तो physician का हमको advice चाहिए होगा कि sample कहाँ से collect करेंगे. Present condition में hematoma वाले area से avoid करेंगे. Intravenous fluid हम दूसरे arm से ले लेंगे. Blood transfusion वाले में avoid करेंगे. Cannula, fistula और any vascular graft होगा तो वहाँ से avoid करेंगे. और edematous extremities अगर हाथ उसके में swelling है तो वहाँ से sample हम avoid करेंगे. Prepare the site for veni puncture. 70% isopropyl alcohol लगाते हैं. Tincture iodine भी लगा सकते हैं. Chlorhexidine भी लगा सकते हैं. ये depend करता है कि कहाँ कहाँ पे लगाना है. जैसे कि हमको लगाना है blood culture के लिए तो chlorhexidine sites हो गई. Ethanol testing less than 2-6 months old children के लिए तो हमने 2% tincture of iodine use कर लिया. Children less than or equal to 2 months do not use chlorhexidine. Swabs are one step. अब आते हैं वेनी पंक्चर पे. Grasp the patient's arm firmly using your thumb to draw the skin taut and anchor the vein. The needle should form a 15 to 30 degree angle with the surface of the arm with the beveled side up. 15 से 30 डिग्री एंगल पे हमको नीडल डालनी है. Simply insert the needle through the skin and into the lumen of the vein. Avoid trauma and excessive probing.
अब क्या करेंगे, व्हेन द वेन इज इंटर्ड विड्रॉ द डिजायर्ड अमाउंट ऑफ ब्लड इंटरचेंजिंग ट्यूब्स फॉर रिक्वायर्ड टेस्ट एंड नीडेड आस्क द पेशेंट टू ओपन हिज अर हैंड देन रिलीज द टॉरिकेट रिमूव द नीडल फ्रॉम द पेशेंट्स आर्म यूजिंग अ स्विफ्ट बैकवर्ड मोशन अप्लाई गाज और कॉटन बॉल ओवर द मिनी पंचर साइट यूजिंग एडिक्वेट प्रेशर टू अवॉइड फॉर्मेशन ऑफ हेमेटोमा पुश सेफ्टी सीथ ओवर द नीडल बिफोर प्लेसिंग द नीडल विथ होल्डर इन द एप्रोप्रिएट सॉफ्ट कंटेनर All patients should be checked for bleeding prior to applying a band-aid or cotton. The patient should be instructed to keep band-aid or cotton on for at least 20 minutes. तक हमें उसको बताना है कि आपको band-aid लगा के रखना है। जब ब्लीडिंग नहीं रुक रही है तब क्या करते हैं? Apply pressure to the site until bleeding stops. Pressure apply किया। Wrap the gauze or cotton tightly with cotton. Instruct the patient to leave on for 20 minutes after venipuncture. The phlebotomist should be alert to excessive bleeding. If bleeding persists longer than 5 minutes, immediately notify supervisor or provider. Label all tubes immediately at blood drying station in the presence of patient using 2-patient identifier protocol. Tubes pe sab labeling kar denge, clean work area, discard tourniquet, paper, extra cotton balls and other items in the regular trash, remove gloves and wash hands with foam, antiseptic hand rub or antiseptic soap. ये कॉमन WHO का प्रोटोकॉल है, कौन से वायल में क्या लेंगे और उसमें क्या टेस्टिंग करनी है। ब्लड कल्चर बॉटल ब्रॉथ मिक्सचर होता है, माइक्रोबायोलॉजी एरोब्स एनरोब्स की टेस्टिंग करते हैं, ऐसे EGT के लिए हेमेटोलॉजी ब्लड बैंक क्रॉस मैच रिक्वायर्स फुल ड्रॉ। इसी तरीके से ऑक्जिलेट फ्लोराइड वायल में लाइट ग्रेट ऑफ होता है, सोडियम फ्लोराइड और पोटेशियम ऑक्जिलेट होता है। एंटी ग्लाइकोलाइटिक एजेंट प्रिजर्व्स ग्लूकोज अप टू 5 डेज, इसमें कौन सी टेस्टिंग करेंगे? ग्लूकोज करेंगे, रिक्वायर्स फुल ड्रॉ, मे कॉज हिमोलिसिस इफ सॉल्ट ड्रॉ। अब ये बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं WHO की तरफ से, बेस्ट प्रैक्टिसेस इन फ्लेबोटोमी। तो पहले वाले ने क्या किया पिक्चर में कि सब सामान प्रॉपरली लगा लिया, सिरिंज लगा लिया, वैक्यूटेनर लगा लिया, सब चीजें लगा लिया। दूसरे पे अपने हाथ अपने डिसइंफेक्टेंट से धोए या सोप और वाटर से धोए, फिर पेशेंट को क्या किया प्रॉपरली उसको बैठा दिया, आइडेंटिफाई एंड प्रिपेयर द पेशेंट, पेशेंट को प्रिपेयर किया, फिर क्या किया हमने मीडियल की वाइटल वेट ढूंढी, ठीक। उसके बाद क्या किया, अप्लाई ए टॉर्निकेट 4 to 5 फिंगर विथ एवर फॉर सेलेक्टेड साइट, जो साइट सेलेक्ट की है उसके 4 से 5 फिंगर ऊपर हमने टॉर्निकेट बांधा। फिर क्या किया, उससे मुट्ठी बांधने को बोला मरीज को कि आप मुट्ठी बांधिए, ग्लव्स पहने। ग्लव्स के बाद हमने डिसइनफेक्ट किया एरिया जहाँ पे हमने सेलेक्ट किया था कि इसकी वेन वहाँ पे है, आइसो 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल से 30 सेकेंड तक उसको ड्राई करने को दिया, पंखा नहीं चलाएंगे, अपने आप नेचुरल ड्राई होने देंगे। फिर क्या किया, एंकर द वेन बाय होल्डिंग द पेशेंट्स आर्म, पेशेंट्स आर्म एंकर किया वेन को, फिर इंटर द वेन विद 15 to 30 degree एंगल। फिर हमने सैंपल निकाल लिया, उस सैंपल को क्या किया, विड्रॉ द नीडल जेंटली एंड गिव द पेशेंट ए क्लीन गॉज, गॉज दे दिया, डिस्कार्ड द यूज नीडल। फिर इसके बाद क्या किया, चेक द लेवल एंड फॉर्म्स फॉर एक्यूरेसी। फिर उसके बाद क्या किया, डिस्कार्ड सॉस एंड ग्लास, ब्रोकन ग्लास इन टू द सॉस कंटेनर, प्लेस आइटम्स दैट कैन डिप ब्लड और बॉडी फ्लूड्स इन टू द इन्फेक्शियस वेस्ट। उसके बाद क्या कर लिया, अपने को डिसइनफेक्ट कर लिया, कैसे, हाथ धो के। फिर If the tube does not have a rubber stopper, press the plunger slowly to reduce hemolysis. ठीक है, अगर rubber stopper नहीं होता तो plunger को slowly करके reduce hemolysis के लिए place the stopper on the tube. उसके बाद following laboratory instructions, invert the sample gently to mix. कैसे, क्यों करेंगे, क्योंकि एंटीकोगुलेंट मिला हुआ होता है, अगर हम इन्वर्ट नहीं करेंगे तो एंटीकोगुलेंट प्रॉपरली ब्लड के साथ मिक्स नहीं हो पाएगा, द ट्यूब विद द ब्लड बिफोर डिस्पैच, ठीक। ये तो हो गई वीनस ब्लड की बात। अब आते हैं आर्टेरियल ब्लड, आर्टेरियल ब्लड यूज कहाँ करते हैं, ब्लड गैस एनालिसिस में यूज करते हैं। रिक्वायर्ड स्पेसिफिकली ट्रेनिंग एंड परफॉर्म बाय डॉक्टर्स आर स्पेशली ट्रेन टेक्नीशियंस ओनली, ये आप लोग को नहीं करना है, किसी टेक्नीशियन को नहीं करना है, इसके लिए स्पेशल लोग होते हैं, क्योंकि आर्टरी को प्रिक करना अपने आप में एक बहुत खतरे वाला काम है। कहाँ कहाँ से लेते हैं आर्टेरियल ब्लड गैस के लिए, रेडियल आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी, फीमोरल आर्टरी। ट्रांसपोर्ट टू पॉइंट ऑफ टेस्टिंग यूज हिपेरनाइज सिरिंज, हिपेरनाइज सिरिंज यूज करते हैं, ठीक है।
ये आर्टीरियल का हो गया, अब आइए कैपिलरी ब्लड। कैपिलरी ब्लड कहाँ यूज करते हैं बताइए। इसके इज पंक्चर्ड विद अ लैंसेट एंड स्मॉल वॉल्यूम ऑफ ब्लड इज कलेक्टेड। किसके लिए, कौन से टेस्टिंग, हम रैंडम ब्लड ग्लूकोज टेस्टिंग करते हैं ग्लूकोमीटर से, वहां पे कैपिलरी ब्लड यूज करते हैं। लिफ्टेड सैंपल वॉल्यूम, एग्जांपल पीडियाट्रिक वार्ड, वहां पे हम बहुत ज्यादा सैंपल नहीं निकाल सकते हैं तो वहां पे यूज करते हैं। रिपीटेड वेनी पंक्चर्स हैव कॉज सीवियर वेन डैमेज, दोनों हाथों में आपने इतने छेद कर डाले कि और करने की उसमें जगह नहीं बची, तब हम कैपिलरी करेंगे। ठीक, बंस आर बैंडेजेड एरिया, वेन्स आर नॉट अवेलेबल फॉर वेनी पंक्चर, वहां पे कैपिलरी ब्लड ले लिया। ब्लड कलेक्टेड ऑन स्पेशल फिल्टर पेपर्स फॉर न्यूनेटल स्क्रीनिंग एंड मॉलिक्यूलर जेनेटिक टेस्टिंग। साइट्स क्या हो गई, टिप ऑफ ए फिंगर एंड ईयर लूप सभी ले सकते हैं। हील और बिग टो ऑफ इन्फेंट्स, बच्चों में कहां से लेंगे, हील और बिग टो ऑफ इन्फेंट्स से, बड़ों में टिप ऑफ फिंगर और ईयर लूप, इनसे भी हम ले सकते हैं कैपिलरी ब्लड। अब स्टेप्स क्या है इसके कलेक्शन के, साइट क्लीन करिए जैसे कि सब में क्लीन करते हैं कैसे, 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, आपके जो सैनिटाइजर आते हैं सब में 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल होता है। पंचर विद अ शॉर्प स्टैब बट नॉट डीपर देन 2.5 सेंटीमीटर टू अवॉइड कॉन्टेक्ट विद बोन, ऐसा नहीं है कि आपने छेद ही डाला पूरा, बहुत हल्के से लगाना है, 2.5 सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यूज डिफरेंट साइट पर ईच पंक्चर टू प्रिवेंट इन्फेक्शन, डिफरेंट साइट यूज करेंगे अलग अलग पंक्चर में इन्फेक्शन ना हो। डोंट प्रेस आर मैनेज एज इट कॉजेज टिश्यू डेब्रिज एंड टिश्यू फ्लूइड कम्स आउट, इट इज नॉट सेम एज प्लाज्मा। कभी कभी क्या देखा आपने, क्या रैंडम ग्लूकोज करने गए, ग्लूकोमीटर यूज किया, ब्लड नहीं निकल रहा तो दबा के निकालते हैं, वो गलत है। हमको ऐसा प्रिक करना है कि ब्लड ही उसमें आए, बाकी कोई डेब्रिज ना आए। फर्स्ट ड्रॉप ऑफ ब्लड इज वाइप ऑफ एंड द सब्सिक्वेंट ड्रॉप्स आर कलेक्टेड इन एप्रोप्रिएट कलेक्शन ट्यूब्स, पहले जो ड्रॉप होगा उसको हम क्या कर देंगे, साफ कर देंगे, उसके बाद के ड्रॉप्स को लेंगे। फिल रैपिडली एज साइट विल क्लॉट, सबसे ध्यान रखने वाली क्या बात है कि तुरंत का तुरंत हमको काम कर लेना, नहीं तो थोड़ी देर बाद दूसरा पिक करना पड़ेगा। ये स्टेप्स हो गए कैपिलरी में। अब दूसरा सैंपल है यूरिन का सैंपल, यूरिन का स्पेसिमेन, टाइप्स ऑफ स्पेसिमेन में यूरिन में कौन कौन से हो गए, रैंडम हो गए, रैंडम का मतलब है 24 घंटे में हमने किसी भी समय यूरिन का सैंपल ले लिया, ऑब्टेंड एट एनी टाइम ऑफ द डे, ठीक, ये रैंडम सप्लाई हो गया। अर्ली मॉर्निंग सैंपल, अर्ली मॉर्निंग सैंपल, ए क्लीन अर्ली मॉर्निंग फास्टिंग सैंपल इज द मोस्ट प्रिफर्ड सैंपल, ए क्लीन अर्ली मॉर्निंग फास्टिंग सैंपल इज द मोस्ट प्रिफर्ड सैंपल फॉर डिटेक्शन ऑफ एब नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूएंट्स लाइक प्रोटीन्स और कंपाउंड्स लाइक SCG, ठीक है। अगर हमें अर्ली मॉर्निंग सैंपल मिला तो हमारे लिए क्या यूजफुल, प्रोटीन का डिटर्मिनेशन करने के लिए, और SCG हार्मोन होता है ह्यूमन क्रोनियो ग्रोनोडोट्रॉपिक हार्मोन जो कि प्रेगनेंसी के लिए करते हैं, उसके जानने के लिए अर्ली मॉर्निंग सैंपल यूज करना है। डबल वाइडेड स्पेसिमेन यूज्ड इन GTT ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट में इसको यूज करते हैं। इट इज द यूरिन एक्सक्रीटेड ड्यूरिंग ए टाइम्ड पीरियड आफ्टर ए कंप्लीट इम्पटिंग ऑफ ब्लैडर, टाइम पीरियड में लेते हैं डबल वाइडेड स्पेसिमेन GTT में। मिड स्ट्रीम सैंपल फॉर बैक्टीरियोलॉजिकल एग्जामिनेशन द फर्स्ट 10 ml ऑफ वाइडेड यूरिन इज डिस्कार्डेड, जैसे हमें यूरिन का कल्चर सेंसिटिविटी करना है तो हम क्या बोलेंगे, सैंपल कलेक्ट करने को बोलेंगे, सैंपल कंटेनर मरीज को देंगे और उससे बोलेंगे कि पहला जो 10 ml है वो आपको कलेक्ट नहीं करने हैं। देन यूरिन इज कलेक्टेड, एक्सटर्नल जेनिटेलिया मस्ट बी क्लीन प्रॉपरली फॉर सच कलेक्शन। फिर कैथेटराइजेशन से भी हम सैंपल कलेक्ट करते हैं जब मरीज भर्ती होता है। कैथेटराइजेशन ऑफ द ब्लैडर थ्रू द यूरेथ्रा फॉर यूरिन कलेक्शन इज कैरिड आउट ओनली इन स्पेशल सर्कमस्टेंसेस, कौन सी स्पेशल सर्कमस्टेंसेस हो गए, इन ए कोमेटोज आर कंफ्यूज्ड पेशेंट, दिस प्रोसीजर रिस्क इंट्रोड्यूसिंग इन्फेक्शन एंड ट्रॉमेटाइजिंग द यूरेथ्रा एंड ब्लैडर, दस प्रोड्यूसिंग एट्रोजेनिक इन्फेक्शन आर हेमेटोरिया, ठीक है, इससे इन्फेक्शन भी हो सकता है, बाकी चीजें हो सकती हैं, ट्रॉमा हो सकता है यूरेथ्रा और ब्लैडर को कैथेटराइजेशन वाले सैंपल से। सुप्रा प्यूबिक एक्सप्रेशन ऑफ यूरिन फ्रॉम ब्लैडर, ये किस में करते हैं, यूरेथ्रल इंजरी में, मालिया यूरेथ्रा रप्चर हो गया, टेक सैंपल फ्रॉम सुप्रा प्यूबिक कैथेटर। यूरेथ्रल ऑब्स्ट्रक्शन में, यूरेथ्रल ऑब्स्ट्रक्शन में क्या आ गया, ट्यूमर हो गया, स्ट्रक्चर हो गया कॉजिंग कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन कभी। फिर प्रोलॉन्ड कैथेटराइजेशन स्पेशली फॉर यूरिन कल्चर एंड सेंसिटिविटी। फिर 24 आवर सैंपल क्या होता है, 24 hours obtained by collecting urine excreted in 24 hours. 24 घंटे का यूरिन हमने कलेक्ट किया, ये किस लिए करते हैं, किस लिए करते हैं, प्रोटीन के एनालिसिस के लिए मेनली करते हैं अस्पतालों में।
example 8 mm of one day to 8 mm of next day, discarding early morning sample of first day. Volume 1200 to 1500 ml urine. Preservatives कौन कौन से होते हैं यूरिन में? Substances added to urine to reduce bacterial action or chemical decomposition or to solubilize constituents that might precipitate out of solution. Commonly used are क्या हो गए? HCl 6 molecule per liter to 30 ml per 24 hour collection, pH below 3. Na2CO3 NaOH is used to preserve specimen for uric acid, urobilinogen and porphyrin, pH 8 to 9. Uric acid will form clump-like precipitate with HCl. Toluene and light petroleum are also good preservatives, but as they are lighter than urine, they float on urine and contaminate pipettes during processing. ठीक, toluene and light petroleum नहीं use करते हैं. Others are कौन से हो गए? Thymol, acetic acid, sodium bicarbonate, nitric acid और boric acid. ये देखिए, जिसके catheter पड़ा है उससे sample collection urine specimen from a retention catheter. जिसके catheter पड़ा है उससे कैसे urine sample collect करेंगे? उसका picture है. Stool specimen collection. Freshly passed stool samples collect करते हैं. Avoid specimen from a bedpan. Bedpan से sample नहीं लेते हैं. Huge sterile or clean container. Do not clean with disinfectant. Container को disinfectant से clean नहीं करना है. During an outbreak, collect from 10 to 20%. Outbreak क्या हो गया? Outbreak क्या हो गया? मान लिया पूरी community में सबको डायरिया हो गया. तो वहाँ पे हम करेंगे ये देखने के लिए कि पूरी community में कोई एक bacteria तो नहीं जा रहा. जैसे cholera है, जब पुराने जमाने में होते थे, गांव के गांव साफ हो जाते थे. तो उसके लिए क्या हो गया? आउटब्रेक में हम 15 से 10 से 20 मरीजों के सैंपल कलेक्ट करेंगे. टाइमिंग विद इन 48 आवर्स ऑफ ऑनसेट. सैंपल अमाउंट 5 to 10 ml फ्रेश स्टूल फ्रॉम पेशेंट्स. फ्रेश स्टूल अनमिक्स्ड विद यूरिन इन क्लीन ड्राई एंड स्टराइल कंटेनर. ये हम लेते हैं. ये स्टूल कलेक्शन की बात हो रही. स्टोरेज कैसे करते हैं? रेफ्रिजरेट एट 4 डिग्री सेल्सियस. डू नॉट फ्रीज. फ्रीज नहीं करना है. स्टोर एट 15 डिग्री सेल्सियस फॉर एंटीजन डिटेक्शन, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन. ट्रांसपोर्ट 4 डिग्री सेल्सियस. डू नॉट फ्रीज. ड्राई आइस फॉर एंटीजन डिटेक्शन एंड पीसीआर. व्हेन एवर पॉसिबल स्पेसिमेन ऑफ फीसेस शुड बी कलेक्टेड. एरेक्टल स्वाब इज अनसेटिस्फैक्टरी अनलेस इट इज हेवीली चार्ज्ड एंड विजिबल विद फीसेस कलेक्टेड फ्रॉम रेक्टम. रेक्टम नॉट एनस. कभी कभी क्या होता है कि हमने रेक्टम से करे स्वाब कलेक्ट कर लिया, वो नहीं करना है. अगर हम स्टूल का सैंपल ले रहे हैं तो हमें स्टूल ही चाहिए. ठीक. अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन. अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन क्यों बता रहे हैं? क्योंकि इसमें अभी आपका थ्रोट स्वाब आ जाएगा, नेजल स्वाब आ जाएगा, और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में क्या आ जाएगा? स्पूटम एग्जामिनेशन आ जाएगा. अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन. द कॉमनेस्ट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन आर लोकलाइज इन ओरोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स एंड नेजल कैविटी. तीन जगह हो गए. कहाँ कहाँ? नेजल कैविटी में, ठीक है, नेजोफेरिंग्स में और ओरोफेरिंग्स में. काजेस सोर थ्रोट, नेजल डिस्चार्ज एंड ऑफन फीवर. इन्फेक्ट लैरिंग्स, ओटाइटिस मीडिया, साइनोसाइटिस, कंजक्टिवाइटिस और केराटाइटिस. इतने सारे इन्फेक्शन हो सकते हैं. मे प्रेजेंट विद सीरियस डिजीजेस, वूपिंग कॉफ, इन्फ्लुएंजा, मीजल्स एंड इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस. इतनी बीमारियां हो सकती हैं. कॉजेटिव एजेंट क्या क्या है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के? काज बाय वायरस, डिफिकल्ट टू आइसोलेट, बट मैनी इन्फेक्शन आर काज बाय कनकमिटेंट कैरियज आर सेकेंडरी इन्फेक्शन विथ वन ऑफ द पोटेंशियल पैथोजन प्रेजेंट इन द नेजोफेरिंग्स. न्यूमोकोकस. न्यूमोकोकस की वजह से, हिमोफिलस इन्फ्लुएंजी की वजह से, स्टेफाइलोकोकस आरियस की वजह से, स्ट्रेप्टोकोकस पायरोजेंस की वजह से होते हैं. ड्रग रेजिस्टेंट कोलाई फ्रॉम बेसिलाई आर यीस्ट में डोमिनेट द थ्रोट फ्लोरा इन पेशेंट रिसीविंग एंटीबायोटिक्स. जो हम एंटीबायोटिक जिन मरीजों को दे रहे होते हैं उनमें क्या क्या निकल सकता है? बेसिलाई आर यीस्ट में डोमिनेट द थ्रोट फ्लोरा इन पेशेंट रिसीविंग एंटीबायोटिक्स. अब आ जाते हैं थ्रोट इन्फेक्शन में कैसे कलेक्ट करेंगे. यूबुला, टॉन्सिल, टंग डिप्रेसर, टंग, टंग डिप्रेसर एंड स्वाब्स. ए प्लेन कॉटन वूल स्वाब्स शुड बी यूज्ड टू कलेक्ट एज मच एक्जुडेट्स एज पॉसिबल फ्रॉम टॉन्सिल्स, पोस्टीरियर फारिंजियल वॉल एंड अदर एरिया दैट इज इन्फ्लेम्ड.
आर बियर्स एग्जुडेट्स। ठीक है, पिक्चर में आपको दिख रहा होगा, टॉन्सिल भी देख रहे हैं, यूहला भी लिखा है। ठीक है, हमने क्या करा, टंग डिप्रेसर से दबाया, दबाने के बाद हमने स्वाब वहां ले गए और वहां से कलेक्ट किया। टंग डिप्रेसर कैसा यूज करेंगे, डिस्पोजिबल। ठीक है, दो तरीके का टंग आते हैं डिप्रेसर, एक तो स्टील का होता है, अगर स्टील का यूज कर रहे हैं तो प्रॉपर स्टरलाइज होना चाहिए। ठीक है, नहीं तो आजकल प्लास्टिक के आते हैं, आपने लिया तो निकाला करके फेंक दिया। कोऑपरेशन ऑफ द पेशेंट एंड आइडियल टेक्निक्स कंट्रीब्यूट्स बेटर रिजल्ट्स। इफ कोऑपरेटेड बाय पेशेंट द स्वाब शुड बी रब्ड विथ रोटेशन कवर वन ट्रांसलर एरिया ऑफ द सॉफ्ट पैलेट एंड यूवला द अदर ट्रांसलर एरिया एंड फाइनली द पोस्टीरियर फेरिंग्स। इतनी जगह से हो सकता है ये सैंपल ले सकते हैं। ये देखिए फिर से पिक्चर। An adequate view of throat should be ensured by good lighting conditions and the use of a disposable wooden spatula or a tongue depressor to pull outwards and so depress the tongue. क्या बोलेंगे उसको, बोलेंगे अपनी टंग बाहर करे, फिर हमने टंग डिप्रेसर से उसको दबाया, फिर हमने उसमें स्वाब डाला। Throat is swabbed in the area of the tonsils. ये तो हो गया throat swab. अब आइए H1N1 influenza में हम लोग सैंपल कलेक्ट करते हैं। स्पेसिमेन कलेक्शन इन इन्फ्लुएंजा, द फॉलोइंग शुड बी कलेक्टेड एज सून एज पॉसिबल आफ्टर इनलेस ऑनसेट। नेजोफेरिंजियल स्वाब, नेजल स्प्रेड और एक कंबाइंड नेजोफेरिंजियल स्वाब विद ओरोफेरिंजियल स्वाब। इतनी चीजें हम इसमें कलेक्ट करेंगे। नेजोफेरिंजियल स्वाब ले लिया, नेजल स्प्रेड ले लिया और एक कंबाइंड नेजोफेरिंजियल स्वाब विद ओरोफेरिंजियल स्वाब ले लिया। इफ दीज स्पेसिमेंस कैन नॉट बी कलेक्टेड इन नाजल स्वाब और ओरोफेरिंजियल स्वाब एज एक्सेप्टेबल। अगर हमने इकट्ठे नहीं कर पाया तो हम क्या करेंगे, केवल नेजल स्वाब ले लेंगे या ओरोफेरिंजियल स्वाब ले लेंगे। फॉर पेशेंट्स हु आर इंटुबेटेड इन एंडोट्रेकियल स्प्रेड्स शुड आल्सो बी कलेक्टेड। जो आईसीयू में है, जिनको इंटुबेट किया गया है, उनमें हम क्या करेंगे, इंडोट्रेकियल स्प्रेड लेंगे। ब्रोंको एल्वियोलर लवाज एंड स्पूटम स्पेसिमेंस आर आल्सो एक्सेप्टेबल। Specimens should be placed into sterile viral transport media, VTM बोलते हैं, viral transport media is VTM, and immediately placed on ice or cold packs or at 4 degrees Celsius for transport to the laboratory. Recommended infection control guidance is available for persons collecting clinical specimen, clinics and other clinical settings and for laboratory personnel. Specimen storage, all respiratory specimens should be kept at 4 degrees Celsius for no longer than 4 days. 4 दिन से अधिक नहीं रह सकते हैं, 4 degree Celsius पे रखे जाएंगे। Transport of throat swabs, the swab should be replaced in its tube with care not to soil the rim. If it cannot be transported immediately to laboratory, it should be placed in the refrigerator at 4 degrees Celsius until delivery or preferably submitted in a tube of transport medium. ठीक, हमने रख लिया 4 degrees Celsius पे। Shipping specimens, clinical specimens should be shipped on wet ice or cold packs in appropriate packaging. Wet ice पे लेते हैं और cold packs पे लेते हैं। All specimens should be labeled clearly and include information requested by your state public health laboratory. Nasal specimens, अभी तक हम लोग करते थे, अभी कोविड में nasopharyngeal nasal swabs लिए गए। A deep nasal swab generally yields the same information as throat swab. Nasal swab में जो हमें information मिलेगी वही throat swab में मिल सकती है। Nasal swabs are taken to detect healthy carriers, then diagnose deep infections. हेल्दी कैरियर्स करने के लिए हम लोग करते हैं। डीप नेजल स्वाब आर टेकन टू डायग्नोज, डीप नेजल आर टेकन टू डायग्नोज स्ट्रेप्टोकोकल पायोजीन्स एंड डिप्थीरिया बेसिलस। नेजोफेरिंजियल स्वाब कलेक्शन, टिल्ट हेड बैकवर्ड्स, इंसर्ट फ्लेक्सिबल फाइन सेप्टेड पॉलिस्टर स्वाब इनटू नॉस्ट्रिल एंड बैक टू नेजोफेरिंग्स। Leave in place a few seconds, withdraw slowly, rotating motion. Nasopharyngeal spread collection, अब ये spread, अभी तक swab collection की बात थी, अब किस पे आ गए, spread collection पे। Tilt head slightly backward. In still 1 to 1.5 ml of VTM, sterile normal saline
into one nostril, sterile normal saline या BTM डाल दिया, use aspiration mucus trap, insert silicon catheter in nostril and spread the secretion gently by suction in each nostril. Insert silicon catheter डाल दिया एक nostril में और spread the secretion gently by suction in each nostril. ये nasopharyngeal spread collection हो गया. लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आ गए. लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में हम क्या कलेक्ट करते हैं? स्पूटम. स्पूटम इज द मटेरियल फ्रॉम द लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस मोस्ट कॉमनली सबमिटेड फॉर बैक्टीरियोलॉजिकल एग्जामिनेशन. द स्पूटम इज अ मिक्सचर ऑफ ब्रोंकियल सिक्रेशन एंड इन्फ्लेमेटरी एक्जुडेट्स कार्ट अप इनटू द माउथ एंड एक्सपेक्टो रोटेट. देयर आर सेवरल डिफिकल्टीज बोथ इन कलेक्टिंग अ सूटेबल सैंपल एंड इंटरप्रेटिंग द रिजल्ट्स ऑफ द कल्चर. There are several difficulties both in collecting a suitable sample and interpreting the results of the culture. Busy and uninstructed staff may send collection of saliva to the laboratory. ठीक, क्या कहने का मतलब है कि स्पूटम की जगह उसने क्या भेज दिया? सलाइवा भेज दिया. मान लिया स्टार बिजी है, उसको नहीं पता लगा, उसने वैसे ही सलाइवा भेज दिया. ऑन सेवरल ओकेजंस रिपोर्ट सैंपल में भी रिक्वायर्ड टू आइसोलेट द कॉजेटिव एजेंट. स्पेसिमेन फॉर लोअर एसोसिएटेड इन्फेक्शन स्पूटम कलेक्शन कैसे करते हैं? इंस्ट्रक्ट पेशेंट टू टेक अ डीप ब्रेथ एंड कप अप स्पूटम डायरेक्टली इनटू अ वाइड माउथ स्टराइल कंटेनर. एक स्टराइल कंटेनर दे देते हैं, उससे कहते हैं डीप ब्रेथ लीजिए और खांसिए. Avoid saliva or post-nasal discharge. ये नहीं लेना है. 1 ml minimum volume लेना है. Make the collection in a disposable and white mouth screw cap plastic container of 50 to 100 ml capacity. 50 से 100 ml वाले capacity वाले white mouth screw cap plastic container में लेना है. Collect sputum before antibiotics are given. Ideal to have when patient wakes up and with first cough. आइडियली कब करेंगे? जब वो उठा और सबसे पहले खांसी खांसा उसने, तब उन्हें सैंपल ले लिया. ठीक, ये स्पूटम कलेक्शन हो गया. हैंडलिंग द स्पेसिमेन के लिए क्या प्रिकॉशन है? अवॉइड स्प्लिंग द मटेरियल ओवर द रिम, पहले ही बता चुके हैं. टाइटली स्क्रू ऑन द कैप ऑफ द कंटेनर. वाइप ऑफ एनी स्पिल्ड मटेरियल ऑन इट्स आउटसाइड विद टिश्यू पेपर. डिलीवर द स्पेसिमेन क्विकली टू लेबोरेटरी. ये सब हम पहले जनरल प्रिकॉशंस में बता चुके हैं कि ये करनी है. अब आइए स्पूटम एग्जामिनेशन फॉर ट्यूबरक्लोसिस. Specimens should be collected with biosafety precautions. Several specimens should be collected before coming to negative conclusions. मान लिया एक बार में नहीं आया, हम तीन बार तीन सैंपल लेते हैं, तीनों में सैंपल में करके देखा, एक में पॉजिटिव आ रहा है, दो में निगेटिव आ रहा है, दो में पॉजिटिव आ रहा है, तीनों में पॉजिटिव, तब हम रिपोर्टिंग करेंगे. ये नहीं कि हमने एक सैंपल ही लेके कह दिया कि इसमें ये एसिड फॉस बेसिलाई पॉजिटिव है निगेटिव है. ठीक है, अब आ जाते हैं कलेक्शन ऑफ ईयर स्वाब एक्यूट ओटाइटिस मीडिया. ठीक है, ईयर मिडिल ईयर के इन्फेक्शन को बोलते हैं एक्यूट ओटाइटिस मीडिया. एक्यूट ओटाइटिस मीडिया एज लॉन्ग एज ईयर ड्रम रिमेंस इंटैक्ट नन ऑफ द इन्फेक्टेड एक्जुडेट्स कैन बी कलेक्टेड ऑन ईयर स्वाब. अगर उसका कान का पर्दा टिम्पैनिक मेम्ब्रेन इंटैक्ट है तो हमें कोई भी चीज नहीं मिलेगी. ठीक है, एज लॉन्ग एज ईयर ड्रम रिमेंस इंटैक्ट नन ऑफ द इन्फेक्टेड एक्जुडेट्स कैन बी कलेक्टेड ऑन एन ईयर स्वाब. दो, कल्चर ऑफ द थ्रोट स्वाब में गिव ए प्रोविजनल इंडिकेशन ऑफ कैजुअल ऑर्गेनिज्म. कल्चर ऑफ स्वाब बता सकता है कि कौन सा इसमें ऑर्गेनिज्म है. फिर क्रोनिक सपोरेटेड ओटाइटिस मीडिया, इसमें क्या होता है? पस आता है, मतलब डिस्चार्ज आता है. स्वाब ऑफ द डिस्चार्ज इन द एक्सटर्नल मीटस शुड बी कल्चर्ड टू गाइड द चॉइस ऑफ एंटीबायोटिक्स फॉर सिस्टेमिक एंड टॉपिकल थेरेपी. ठीक है, क्या हुआ? आपने देखा होगा बहुत से लोगों का कान बह रहा है, डिस्चार्ज आ रहा है. वो डिस्चार्ज क्यों आ रहा है? टिम्पैनिक मेम्ब्रेन रप्चर हो गई, वो डिस्चार्ज आके आपके एक्सटर्नल मीटस में है. तो उसका हमने स्वाब ले लिया और उसमें हमने एंटीबायोटिक सॉरी बैक्टीरिया का कल्चर कराया. कल्चर कराया, उसकी सेंसिटिविटी देखी, मान लिया उसमें ओफ्लॉक्सासिन एंटीबायोटिक्स निकल रही है सेंसिटिव, सबसे अधिक सेंसिटिव, तो वो दी हमने, तो इन्फेक्शन जल्दी खत्म हो जाएगा. ठीक है, ओटाइटिस एक्सटर्ना एक्सटर्नल ईयर के इन्फेक्शन को बोलते हैं ओटाइटिस एक्सटर्ना. ए स्वाब शुड बी टेकन फ्रॉम द मीटस एंड कल्चर्ड एरोबिकली ऑन ब्लड अगर एंड मैकॉन्की अगर प्लेट्स फॉर द बैक्टीरिया. ब्लड अगर और मैकॉन्की अगर पे करते हैं. ऑल स्पेसिमेन शुड ऑल्सो कल्चर्ड ऑन सेवरॉड्स अगर प्लेट विथ निस्टैटिन 50 यूनिट्स फॉर कैंडिडा एंड स्पर्जिलस.
ठीक, कैंडिडा और स्पर्जिला सबसे अधिक एक्सटर्नल ईयर में होते हैं, इसलिए उनके लिए पहले देखेंगे। अब आ जाइए ईयर स्वाब्स, ईयर के भी स्वाब्स होते हैं, ईयर से भी स्पेसिमेन कलेक्ट कर सकते हैं। ऑब्टेनिंग एडिक्वेट स्पेसिमेन इज डिफिकल्ट, इट इज बेस्ट टू मेक स्मीयर्स एंड सीड कल्चर प्लेट्स बिसाइड द पेशेंट इमीडिएटली आफ्टर कलेक्टिंग द मटेरियल फ्रॉम द आई। ये कह रहे हैं कि तुरंत के तुरंत कर लीजिए कल्चर प्लेट्स और उसको सब तुरंत कर लीजिए, देर नहीं करनी। इट इज आइडियल टू पिक अप द मटेरियल विद ए लूप आर ऑन द स्मूथी राउंडेड टिप ऑफ ए थिन ग्लास रॉड आर ऑन द थिन सीरम कोटेड स्वाब। क्लिनिकल मटेरियल फ्रॉम कंजक्टाइवा फ्रॉम इवर्टेड आईलिड, आईलिड हमने ऊपर करी कंजक्टाइवा से कलेक्ट कर लिया, द मार्जिन ऑफ द आईलिड शुड बी अवॉइडेड। ट्विस्ट कॉटन टिप्ड स्वाब अपवर्ड, देखिए लिखा हुआ है ट्विस्ट कॉटन टिप्ड लुक डाउनवर्ड, मरीज को बोलेंगे आप नीचे की तरफ देखिएगा, उसकी आईलिड हमने ऊपर उठाई और कंजक्टाइवा से हमने सैंपल कलेक्ट कर लिया। ठीक है, तो ईयर स्वाब हो गया। अब साइनोसाइटिस होती है, उसमें कैसे करते हैं, पस कलेक्टेड आर एस्पिरेटेड फ्रॉम साइनस आर ए सैलाइन वॉश आउट शुड बी एग्जामिन्ड इन ए ग्राउंड फिल्म एंड बाय कल्चर ऑन एरोबिक एंड एनएरोबिक ब्लड अगर प्लेट्स। ठीक है, साइनस से हम ले लेंगे पस कलेक्टेड या एस्पिरेटेड, उसको हम क्या करेंगे ग्राउंड फिल्म पे करेंगे एरोबिक और एनएरोबिक ब्लड अगर प्लेट्स पे। अब आ जाइए सीएसएफ कलेक्शन, ठीक, स्पाइनल कार्ड से करते हैं, लंबर पंक्चर करते हैं, लंबर पक्चर टू कलेक्ट द सीएसएफ फॉर एग्जामिनेशन टू बी कलेक्टेड बाय फिजिशियन ट्रेन इन प्रोसीजर विद एसेप्टिक प्रिकॉशंस टू प्रिवेंट इंट्रोडक्शन ऑफ इंफेक्शन। एसेप्टिक प्रिकॉशंस क्या हो गई, हमें पार्ट प्रिपेयर करना है, पार्ट प्रिपेयर करने के लिए हम डिसइंफेक्ट करेंगे, ठीक, उसके बाद करेंगे। प्रोसीजर टू कलेक्ट सीएसएफ क्या हुआ, द ट्रेन फिजिशियन विल कलेक्ट ऑन द 3 टू 5 एमएल इनटू अ लेबल्ड स्टराइल कंटेनर, जैसे कि सब में करते हैं लेबल्ड स्टराइल कंटेनर वैसे इसमें कर लिया। रिमूवल ऑफ लार्ज वॉल्यूम ऑफ सीएसएफ lead to headache, the fluid to be collected at the rate of 4 to 5 drops per second, 4 से 5 drops per second पे collect करते हैं, if sudden removal of fluid is allowed, may draw down cerebellum into the foramen magnum and compress the medulla of the brain, अगर sudden removal नहीं करते हैं, sudden removal करेंगे तो क्या क्या चीजें हो जाएंगी वो आ गई। ये देखिए लंबर पंक्चर, fresh sterile screw cap container to be used, reused containers not to be used, contamination from the previous specimen, specimens misinterpret the present specimen, the best site for puncturing is interspace between 3 and 4 lumbar vertebra, बनी हुई है 3 और 4 के बीच में हम क्या करते हैं कलेक्ट। ठीक, corresponds to highest point of iliac crest. Iliac crest का ये highest point होता है. The physician should wear sterile gloves and conduct the procedure with sterile precautions. The site of procedure should be disinfected and sterile occlusive dressing applied to the puncture site after the procedure. जब हम procedure कर लिए तो हमने occlusive dressing उस पे apply कर दी. ठीक, ये CSF L3 L4 sites लेते हैं. Transportation to laboratory, CSF specimen कैसे transport करते हैं? The collected specimen of CSF to be dispatched promptly to laboratory. Delay may cause death of delicate pathogens, example meningococcal and disintegrate leukocytes. हमें तुरंत का तुरंत भेजना है, ठीक? Preservation, it is important when there is delay in transportation of specimens to laboratory. Do not keep in refrigerator. क्या करना है? Refrigerator में नहीं रखना है. Which tends to kill H influenza. Haemophilus influenza को मार देगा अगर रख दिया refrigerator में. हमारा sample लेना क्या हो गया? If delay is anticipated, leave it room temperature. अगर delay लग रहा है हमको कि हमारा sample पहुंचने में देर है, जाम लगा है, हमने क्या कर दिया? Room temperature पे छोड़ दिया. अब आते हैं lastly जब हम लोग चल रहे हैं genital infections in female और males में. इनकी बात करते हैं, इनसे sample collection की बात करते हैं. Genital infection present with urethritis, vaginitis, genitalial ulceration, cervicitis, uterine sepsis, self-angiitis, oophoritis and pelvic inflammatory disease. इतने female में हो सकते हैं genital infection. Collection of specimen, the specimen commonly collected for the diagnosis of vaginitis, vaginosis or uterine sepsis is high vaginal swab लेते हैं हम इसमें. कौन सा swab लेते हैं? High vaginal swab. The swab is inserted into upper part of the vagina and rotated there before withdrawing it. ठीक, ये हमने कर लिया sample collect. इसके बाद gonorrhea में specimen collection.
एन एंडो सर्वाइकल स्वाब मस्ट बी कलेक्टेड फॉर एग्जामिनेशन फॉर गोनोकोकाई. ए वैजाइनल स्पेकुलम मस्ट बी यूज्ड टू प्रोवाइड ए क्लियर साइट ऑफ द सर्विक्स एंड स्वाब इज रब्ड इन एंड अराउंड द इंट्राइटस ऑफ द सर्विक्स एंड विड्रॉन विदाउट कंटामिनेशन फ्रॉम वैजाइनल वॉल. A speculum must be used to provide a clear sight of the cervix and swab is rubbed in and around the introitus of the cervix and withdrawn without contamination from vaginal wall. ये हो गया gonorrhea के लिए. Other genital area के infection के लिए क्या करते हैं? Other swabs should be collected from any institute start from the meatus of the urethra or a Bartholin's gland. Rectal or pharyngeal swabs should be considered depends on sexual habits in the patient. ट्रांसपोर्टेशन आप स्पेसिमेन इसमें कैसे करते हैं? ऑल द स्वाब्स टू बी प्रॉम्प्टली ट्रांसपोर्टेड टू लेबोरेटरी इन केसेस ऑफ डिले आर इन केसेस ऑफ डेलिकेट माइक्रोब्स टू बी ट्रांसपोर्टेड इन एमीज ट्रांसपोर्ट मीडियम. अगर देर हो रही है तो एक एमीज ट्रांसपोर्ट मीडियम आते हैं उसके थ्रू करते हैं. इफ पॉसिबल टू स्वाब्स टू बी कलेक्टेड एंड सबमिटेड फॉर ईच साइड. दो स्वाब कलेक्ट करते हैं सबमिटेड फॉर ईच साइड. मेल में आ जाइए. जेनिटल स्पेसिमेन कलेक्शन फ्रॉम मेन. The infection in men are mostly caused by the same organism as in women. Urethritis is commonest presentation may be caused by gonococci or non-gonococcal infection. May present with genital ulcers. Gonococcal infection in men. The specimen is collected by milking the urethra and urethral discharge is smeared on slides and inoculated on warm plates of heated blood agar or selective medium for isolation of gonococci. Specimen is collected by milking the urethra and urethral discharge is smeared on slides inoculated on warmed plates of heated blood agar or selective medium for isolation of gonococci. Other genital infections male ke liye when prostatitis is prostatitis means prostate ka inflammation usko bolte hain prostatitis. When prostatitis is suspected and there is no spontaneous discharge from urethra मसाज ऑफ द प्रोस्टेट पर रेक्टम में एक्सप्रेस सम एक्सुडेट फॉर एग्जामिनेशन एंड कल्चर. कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस इन कैंकर्स. द एग्जामिनेशन ऑफ कैंकर रिक्वायर्स द केयरफुल कलेक्शन ऑफ एक्सुडेट्स एंड इट्स प्रिपरेशन फॉर डार्क ग्राउंड माइक्रोस्कोपी. मैनी पेशेंट नीड क्लॉटेड ब्लड फॉर स्पेसिफिक सीरोलॉजिकल एग्जामिनेशन. वुंड स्किन एंड डीप सेप्सिस स्पेसिमेन कलेक्शन. डीप इन्फेक्शन जिसको हमने बोला था कि डीप जो कलेक्ट करेंगे उसमें कैसे कलेक्ट करेंगे. First are exudates is often submitted on a swab for laboratory investigation. The swabs are inefficient sampling device and tends to desiccate the specimen and trap the bacteria which are then not released onto culture plate. Ideal samples from wound कैसे लेंगे? The ideal sample is pus or exudates should be submitted in a small screw capped bottle, informally stoppered tube or syringe. Are a sealed capillary tube. Fragments of excised tissue removed at wound toilet are curettings from infected sinuses and other tissues should be sent in a sterile container. काट के हमने यहां से भेज दिया. Virological diseases के लिए क्या हो गया? Direct virus diagnosis depend on the detection of virus particles, viral antigen or viral nucleic acid in a specimen taken from the site of infection. A specimen should be delivered promptly to the laboratory so that no deterioration in the quality of the cells occur. तुरंत का तुरंत हमें laboratory भेजना है. However, the specimen collection techniques after depending on the etiological agent and site of involvement. ठीक है, हम etiological agent पे भी depend करती हैं, site of involvement पे भी depend करती हैं कि हमें कैसे सैंपल लेना है. लास्ट स्लाइड. बायोसेफ्टी प्रिकॉशन पहले बता चुके हैं. ऑल द टेक्निकल स्टाफ शुड फॉलो द यूनिवर्सल एंड अदर बायोसेफ्टी प्रिकॉशंस व्हाइल हैंडलिंग एंड डिस्पोजिंग द स्पेसिमेंस. जिसमें क्या हो गया, लीक ना हो, ठीक है, कंटामिनेटेड ना हो, ठीक है, कहीं पे उसका वो ना खुला हो, आपने जो सैंपल लिया वो स्वाब कहीं ओपन जगह ना भेज दिया हो, उसको कहीं प्रॉपरली जहाँ पे बायोमेडिकल वेस्ट के रूल्स के अकॉर्डिंग हमें डिस्पोज करना चाहिए वहां पर डिस्पोज ना किया हो. तो वो सब चीजें हैं क्योंकि जो भी सैंपल हम ले रहे हैं ह्यूमन का वो सभी बायोहजार्डस मटेरियल है. ये आपको बात ध्यान में रखनी है. भले आपको लग रहा है कि ये बंदा नॉर्मल है, इस बंदे को कोई बीमारी नहीं, लेकिन वो ह्यूमन सैंपल है तो कुछ ना कुछ उसको हो सकता है, ना भी हो सकता हो. तो हमें प्रिकॉशन ये रखनी है कि उसको एज ए बायोहजार्ड ट्रीट करना है और खुद को भी बचना है और उसको भी बचाना है. ये हो गया स्पेसिमेन कलेक्शन.